हाय दोस्तों। तो आज हम ट्राई करेंगे ये पीकॉक को, जिसे हमने घर पे बनाया है। और ये एक इलेक्ट्रिक पीकॉक है। मीन्स हमने इस पे इलेक्ट्रिक फ्यूज़ लगा के इसे चलाने का सोचा है, जो कि एक साथ सब जलने चाहिए। फायर ये फटाके, इसलिए इसे ऐसा बनाया है। तो चलो पहले इसे देखते हैं हमने बनाया कैसा है, बाद में इसके टेस्टिंग करेंगे।